हर रोज दुनिया में घटने वाले कुछ ऐसा सेटिस्फाइंग वीडियो जो आपको जरूर देखना चाहिए। इस बात का गारंटी मिले तो ऐसा वीडियो आज से पहले हमने कहीं भी नहीं देखा होगा। नंबर 5, यहाँ पर एक बंदा कितने बड़े पग से अपने हाथों से बना के इसे उड़ा दिया। क्या ही गजब लग रहा है देखने में। नंबर 4, देखो एक बार रास्ते में कितना सारा धूल मिट्टी जम गया था, पानी से साफ करने के बाद ये किस तरीके से चमक रहा है। नंबर 3, दुनिया में न जाने कितने अजीबोगरीब मशीन तैयार हो रहा है। उन्हीं में से एक मशीन बिना पेड़ काट के पेड़ पूरा जड़ से उठा के उसे दूसरी जगह पे बैठा दिया। जो भी हो, एक पेड़ को तो बचा रहा है। नंबर 2, होटल में एक बंदा बहुत सारे प्लेट एक साथ सफाई कर रहा था, लेकिन ये काम देखने में काफी सेटिस्फाइंग लग रहा है। पहले नंबर का वीडियो देखने से पहले लाइक के बटन अभी दबा दो। जब बर्फीले इलाकों में घर के ऊपर बर्फ जम जाता है तब कुछ इस तरीके से इसे निकाला जाता है।